वाह कितनी अच्छी गाड़ियां हैं। वाह जीसीबी है, रॉबर्ट वाली कार है, मॉन्स्टर ट्रक। वाह कितनी सारी गाड़ियां हैं हमारे पास। जीसीबी भी है, ये मॉन्स्टर कार है, और ओहो वाह कितनी सारी गाड़ियां। ये रॉबर्ट वाली कार है, ये जीसीबी है, और देख रहे हैं आप। ओहो नाइस, वेरी नाइस कार। वाह चलो, तो ये हमारे पास है 5 गाड़ियाँ। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कर दो। हमारे छोटे मियाँ ने उठा लिया कार जो कि आगे जा रही है। वाह चलो, ये है हमारी मॉन्स्टर कार, और ये है हमारा जेसीबी, उसके बाजू में है रॉबर्ट कार, और ये है हमारा ऑफ रोड बाइक। वाह तो हम इसे चला कर देखते हैं। तो चलो अब पहले बारी आएगी किसकी? ये है हमारा पूरा कार कलेक्शन। अब पहले बारी आती है रॉबर्ट वाली कार की। हमारे छोटे मैंने गाड़ी को भगा दिया है। वाह ओ भाई गिर रही है। हाँ सीधे से चला लो। चलो आगे बढ़ते हैं। ओह अब बारी आई ऑफ रोड कार की। तो चली चली, बहुत अच्छी कार है। वाह शानदार, इतनी बड़ी कार है। वाह चलो चलो चलो। हाँ अब आया हमारा सुपर डुपर जेसीबी, और चला बहुत फास्ट चला रहे हो बाबा जी, टूट नहीं जाएगा देख लो। वाह वाह कितना अच्छा है। और ये है हमारा गाड़ी का कलेक्शन। चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो वीडियो को।